Hey guys, hope you're having an amazing day because we are having an happy and amazing day. So good morning guys and welcome back to our channel. कैमरा सब देख रहा है और गाइस अभी बज चुके हैं 11। आपको कल के बारे में हम ऑलरेडी बता चुके हैं। गाड़ी वगैरह ऑल पैक्ड है और अब हम निकलने के लिए पूरी तरह से सेट है। और ये थे हमारे होस्ट मिस्टर सूरज। हेलो, हाउ आर यू? सो गाइस आई वुड डेफिनेटली रिकमेंड ये होटल आप लोग को। मतलब मैं लिंक भी डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी, आप चेकआउट कर सकते हैं। इसका नाम वेस्टवुड रेसिडेंसी है। इनके पास विलास भी है। सो इफ़ यू वांट मोर इन्फॉर्मेशन डिस्क्रिप्शन में चेक कर लेना और इनसे डेफिनेटली कांटेक्ट कर देना। मैं नंबर दे दूंगी आपको। एंड हम यहाँ 5 दिन रुके एंड द सर्विस वाज अमेजिंग एंड द स्टाफ टू। और जैसे मैं बता रहा हूँ, गोवा में आके अपन को भी एक होटल में नहीं रुकता, पर आप ये होटल में सिर्फ स्टे करोगे, इसके बाद आपको छोड़ने का दिल ही नहीं करेगा। हम लोग मोस्टली कल निकलने वाले थे, पर और एक दिन रुकने का मन हो गया क्योंकि इनका सर्विस और सब फैंटास्टिक है। फूड भी अमेजिंग है, कॉम्प्लीमेंट्री ब्रेकफास्ट भी पैकेज थ्रू मिलता है। और बाकी थोड़ा फार सूरज सर बताएंगे। हाँ चलो। हाय गाइस, आप लोग हमारे होटल को मतलब इंस्टाग्राम, फेसबुक, गोवाइबो, मेक माई ट्रिप, booking.com से फॉलो कर सकते हैं। ओके, ठीक है। हाय गाइस, तो अभी हमने 70 किलोमीटर फ्रॉम होटल कवर किया। अभी हम बोली घाट क्रॉस करके जस्ट हॉल्ट किया है। थोड़ा नाश्ता वगैरह करते हैं। चल रहा है अच्छा खासा, बट ठीक है, आगे कवर अप कर लेंगे क्योंकि नाइट ट्रैवल हम लोग नहीं करने का सोच रहे। इवनिंग जहाँ भी हॉल्ट मिला वहाँ पे हॉल्ट ले लेंगे बिकॉज एक दिन लेट पहुँचना चलेगा, बट फिलहाल के लिए सेफ्टी इम्पोर्टेंट है। तो गाइस मिलते हैं।
Hey guys, hope you're having an amazing day because we're having an happy and amazing day. Good morning guys. So welcome back to our channel. कैमरा सब देख रहा है. So guys, कल हमने सातारा में हॉल्ट ले लिया था और आज हमारी मॉर्निंग सातारा में हुई है क्योंकि कल हाफ वे क्रॉस कर चुके थे और लेट नाइट ट्रैवल हम लोग ने डिसाइड किया कि नहीं करेंगे क्योंकि बहुत हेक्टिक होता था क्यों और रेस्ट भी चाहिए था जो थोड़े मेडल्स मिले ये राइड की वजह से. तो अब हमारा नाश्ता वगैरह सब हो गया है. वी आर ऑल सेट टू लीव फॉर मुंबई नाउ एंड अब तो सीधा घर जाके ही मिलेंगे. हाईवे से टचिंग एक होटल है, होटल मानसी प्राइड करके. बेसिकली मेरा होटल है, मैं नहीं बोलूँगी बट जनरली बहुत अच्छा सर्विस था. हम रात को यहाँ पे हॉल्ट ले चुके थे और अभी बज रहे हैं 12 बजे. हम चेकआउट कर रहे हैं, नाश्ता वगैरह सब हो गया है. हम कल रात को भी बहुत थक चुके थे तो कंटिन्यूस वीडियो नहीं बनाया बट डिनर का एक लुक मिला रहेगा. नाश्ता भी हो गया, अब निकलते हैं, अब डायरेक्ट जाएंगे घर. So guys, अभी हम आ चुके हैं लोनावला. घर के बहुत पास और अब हमने यहाँ पे एक फॉर्मल रेस्टोरेंट देखा है. खंडारा स्टार्टिंग से मैंने खाना ऑर्डर किया है, भूख लग रही थी. So guys, We are back to Mumbai and it's already sad. yeah, अभी इनको छोड़ के मैं अपने घर जाऊंगा. So we are logging off officially. Bye. Bye.